हेलो फ्रेंड्स, मैं महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल लीलोजी रिपेयरिंग में। फ्रेंड्स, आज ये हमारे पास एक सेट आया है लॉजिटेक Z 5500, जो कि लॉजिटेक Z 906 से भी हैवी सेट है। उसकी तुलना में इसका साउंड और भी ज़बरदस्त है। और ये सेट हमारे पास आया है अपने उड़ीसा से, हैं सुकुमार, उनका ये सेट है। और ये चारों तरफ कहीं नहीं बनने के बाद एक बार हमसे बात हुई कि हमारा सेट नहीं बन रहा है, आप लॉजिटेक Z 906 को रिपेयर कर रहे हैं, क्या वो रिपेयर कर सकते हैं। तो मैंने बोला था कि देखो भाई, अभी तक मेरे पास सेट रिपेयर होने को नहीं आया है, तो मैं गारंटी के साथ तो नहीं कह सकता। लॉजिटेक में तो मैं कहता हूँ कि अपने यहाँ बनेगा ही बनेगा Z 906 मॉडल। लेकिन इसका सेट आज हमने पहली बार रिपेयर किया है, और रिपेयर करने के बाद हमने इसको रिपेयर करने में हमें इसका प्रोसेस रिपेयर का समझने में 15 दिन लग गया है। और 15 दिन का हम इसमें स्टडी लिए हैं, ताकि भविष्य में अगर ऐसा सेट रिपेयर हमारे पास आए होने के लिए, तो हम कहीं दिक्कत महसूस न करें और रिपेयर होके जाए। तो इसका आप देखेंगे, हमने इसका टोटल डेटा जो है, वायरिंग से लेके आईसी तक का डेटा हमने इसका रिपेयर करने के बाद ये हम डेटा लिख के रख लेते हैं फ्रेंड्स। इसमें ये लॉजिटेक Z 906 का डेटा है। ये देखिए, लॉजिटेक Z 5500 का डेटा हमने यहाँ लिख लिया है पूरा। देखिए आप, पूरा डेटा हमने इसमें नोट कर लिया है। तो अब हम ये कह सकते हैं कि लॉजिटेक Z 5500 भी हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा चांस है कि हमारे यहाँ रिपेयर होने की संभावना सबसे ज़्यादा है। तो आप लॉजिटेक Z 906 भी हमारे पास रिपेयर के लिए भेज सकते हैं। और इसमें आप देख सकते हैं, भेजने के लिए आपको क्या भेजना पड़ेगा। ये एक पीछे से इसका प्लेट निकाल के ऐसे कैसे भेजना है, आप देखिए। ये बहुत हैवी सिस्टम है, इसकी पैकिंग बहुत बढ़िया चाहिएगी। साथ में इसका ये कंट्रोलर भेजना है, और साथ में इसका ये ट्रांसफॉर्मर भेजना है। ये इसका ट्रांसफॉर्मर है, बहुत हैवी है, लगभग 3 से 5 किलो के बीच का वज़न होगा। और इसमें भी मेरे ख्याल से वही 3 से 5 के बीच का वज़न होगा। तो ये इतना चीज़ें हमारे पास भेजनी है, पीछे की प्लेट, ट्रांसफॉर्मर, कंट्रोलर। और ये बेस के वायर आपको काट लेना है। अगर आप काटना नहीं चाहते तो स्पीकर में से कनेक्टर दिया होगा, वहाँ से निकाल लेना है। ये 2 वायर आपको उस प्लेट से रिमूव करते ही ये प्लेट होम थिएटर से अलग हो जाएगी। सब ऊपर के वायर आपको हटा लेने हैं। तो सुकुमार जी का सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करूँगा कि उन्होंने हमें मौका दिया इस चीज़ को रिपेयर करने का। हमने उनको मना किया कि भाई इतना दूर भेजोगे, हैवी सिस्टम है, नहीं बनने में आएगा। हम भी थोड़ा कंफ्यूज थे। फिर आया तो देखे, हमने इसका रिपेयर भी कर लिया और इसका पूरा डेटा भी अपने अंदर स्टोर कर लिया है, और बाकी लिख के भी रख लिया है, ताकि हमें कोई दिक्कत ना हो। तो आपका भी अगर कोई सेट ऐसा है जो रिपेयर होने में नहीं आ रहा है, लॉजिटेक Z 5500, तो आप हमें भेज सकते हैं बेझिझक। सबसे ज़्यादा चांस रहेंगे हमारे यहाँ रिपेयर होने के। तो लॉजिटेक Z 906 तो हमारे यहाँ रिपेयर होता ही है। इसके अलावा आप देख सकते हैं, ये हमारे पास दिल्ली से ये बोर्ड्स आए थे रिपेयर होने के लिए, एक ही जगह से। तो आप देखिए, इसमें अलग अलग मॉडल के हैं। ये 3100 या 3150 या 9400D जो आते हैं उनका है। और बाकी ये सब एक 1550 वाला है। और बाकी सब ये आपके सेट जो हैं, काफ़ी सेट हैं, ये 10 सेट हैं, 10 बोर्ड हैं ये। और बाकी इसमें 2000 के हैं। तो इनको हमने रिपेयर कर लिया है, इनका कोरियर हमें लगाना है। आप देख सकते हैं इधर, ये लॉजिटेक हमारे पास एक रिपेयर होने को आया है। तो इसको अभी हम ओपन नहीं किए हैं, ये आज ही आया है। एक लॉजिटेक सेट उधर रखा है जो कि रिपेयर्ड है। इसका एक आईसी हमें मंगवाना है, तो वो आईसी आने के बाद वो भी रिपेयर होके जाएगा। अब फिलहाल हम बात करते हैं लॉजिटेक Z 5500 के बारे में।
तो हम इसको आपको ऑपरेट करके अब दिखाना चाहेंगे। ये कंट्रोलर का केबल हम लगा दिए हैं। इसमें जो प्रॉब्लम हमारे पास आई थी वो नो साउंड में थी, इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं था। उसको हमने ठीक किया है। डेट का अलग हिसाब हो सकता है, लेकिन इतनी चीज़ें आपको रिपेयर करने के वक्त भेजना है। कंट्रोलर का कनेक्शन हमने कर दिया है। अभी हम इसमें आपको साउंड चेक कराते हैं। तो साउंड चेक कराने के लिए मैं एक और मोबाइल लेता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, चालू तो ये था ही, नो साउंड में प्रॉब्लम थी इसकी। इसको हम ऑक्स में बजा रहे हैं। तो ये मेरा स्पीकर है। मोबाइल को हमने कनेक्ट कर लिया है और इसमें हमने रॉयल्टी फ्री जो म्यूजिक आता है, नो कॉपीराइट वाले, वो म्यूजिक हम इसमें प्ले कर रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा अच्छा साउंड आपको देखने को हो सकता है ना मिले। तो चलिए देखिए, हम सबसे पहले लेफ्ट फ्रंट में डाल रहे हैं। आप आवाज़ सुन सकते हैं। अब हम इसको राइट फ्रंट में डाल रहे हैं। अब इसके बाद हम इसको सेंटर वाले में डाल रहे हैं। इसके बाद रियर वाले में हम डाल रहे हैं। रियर में साउंड थोड़ा कम रहता है। और इसके बाद ये रियर राइट वाले में हम डाल रहे हैं। आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। इसके बाद हम अब बेस स्पीकर इसका चेक करा दे रहे हैं आपको। ये बेस के 2 वायर यहाँ लगते हैं। तो बेस बहुत ज़्यादा है, स्पीकर बहुत हल्का है, थोड़ा सा वॉल्यूम कम कर ले रहे हैं। गाने में बेस नहीं है, अभी होल्ड में है। मैंने बैक लिया है म्यूजिक को, आप बेस सुन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये प्रॉपरली वर्किंग में है। ये सॉन्ग जो है, हमने जो कॉपीराइट फ्री जो गाना है उसमें हम प्ले कर रहे हैं, क्योंकि वीडियो में, हमारे वीडियो में कॉपीराइट आने के वो हो जाते हैं। तो कॉपीराइट फ्री वाला म्यूजिक है। हमने इसका प्रॉपर टेस्टिंग ले लिया है। बाकी बहुत बढ़िया से काम कर रहा है और बहुत ही ज़बरदस्त इसका साउंड है। और हमारे वीडियो को फ्रेंड्स लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। हमारी सर्विस आपके लिए हमेशा तैयार है। धन्यवाद।